अगर सर्दियों में जुकाम बना रहता है तो इसके लिए क्या करें, एक तो तुलसी ले ले, काली मिर्च ले ले और अदरक ले ले। इनको अच्छी तरह उबाल कर पानी ये पिएंगे तो बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा। और रात को दूध में हल्दी डालकर जरूर पिए, इससे भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और थोड़ी सी अदरक पानी में डालकर उबाल कर उसकी भाप ले तो जो जुकाम भयंकर बना रहता है उसमें आपको बहुत अच्छी राहत मिलेगी। एक तो ये करे, और जो अदरक है और जो काली मिर्च है और जो तुलसी है, इसका काढ़ा बनाकर दिन में 2-3 बार जरूर सेवन करें, जुकाम में बहुत अच्छी राहत मिलेगी। और हो सके तो अदरक का ही थोड़ा रस गर्म करके नाक में डाल लें तो बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा।